नहीं हो रहे हो, चाहे वो जॉब का काम हो, नौकरी का काम हो, व्यापार का काम हो, शादी विवाह का काम हो, मकान का काम हो, जमीन विक्रय का काम हो, अगर काम सफल नहीं हो रहे, बहुत हैरान है, धाम पर बहुत दिनों से आ रहे, पर्चा नहीं बन पा रहा, सुन लो कान खोलकर। बागेश्वर धाम पर नारियल बांध दें, महीना में एक बार शनिवार की पेशी करना प्रारंभ कर दें। घर पर ओम बागेश्वराय नमः इस मंत्र की 5 आहुति दें और एक चौपाई का 108 बार पाठ करें। चौपाई कौन सी? कवन सुकाज कठिन जग माही, जो नहीं हो ही तात तुम पाही।